दयालु हाथी। एक जंगल में एक बड़ा सा हाथी रहता था। वह बहुत ताकतवर था, लेकिन उसका दिल उससे भी ज्यादा नरम था। एक दिन उसने देखा कि एक छोटा खरगोश कांटों में फंस गया है। हाथी ने अपनी सूंड से कांटे हटाए और खरगोश को आजाद कर दिया। खरगोश ने खुशी-खुशी कहा, "धन्यवाद दोस्त।" तभी से जंगल में सभी जानवर हाथी की दयालुता की मिसाल देने लगे। सीख: ताकत से नहीं, दया से दिल जीते जाते हैं।